दिल्ली के राजेंद्र नगर में पुलिस ने आईएएस के छात्रों पे लाठीचार्ज किया। दरअसल 27 जुलाई को ओल्ड राजेंद्र नगर के राउ आईएएस कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में तेज बारिश के कारण पानी भर गया। इसी के चलते 3 छात्रों की मृत्यु हो गई। छात्रों की डेथ के बाद आईएएस के कई छात्र प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जिसको रोकने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इस केस में एफआईआर होने के बाद दोषी अरेस्ट होने शुरू हो गए हैं, पर सरकार ब्लेम गेम खेल रही है। इससे पहले भी पटेल नगर में एक आईएएस एस्पायरेंट की करंट से डेथ हो गई।